अस्सलाम वालेकुम, खुश-आमदीद आप सबको एक बार फिर से मेरे चैनल पे। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत-बहुत ज़्यादा खैरियत से होंगे। तो जी, आप जानते हैं सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और जैसे ही सर्दियों का मौसम शुरू होता है, हम सब नज़ला, ज़ुकाम और खाँसी जैसी बीमारियों का शिकार होना शुरू हो जाते हैं और जिसकी वजह से हमें डॉक्टरों के पास भागना पड़ता है। भागने के साथ-साथ जी हमारा पैसा भी बहुत ज़्यादा इसमें कंज़्यूम हो जाता है। तो मैं आज आपको एक ऐसी लो कॉस्ट रेमेडी बताऊँगी जो आप सबके लिए बहुत-बहुत ज़्यादा मुफ़ीद होगी। ये ना सिर्फ़ मुफ़ीद होगी बल्कि आपको नज़ला, खाँसी जैसी बीमारी से भी बचाएगी। तो जो आज रेमेडी मैं आपको बताने वाली हूँ वो है जी एक कहवा जो हम सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं। मैं ख़ुद इसे इस्तेमाल करती हूँ, मैं अपने हस्बैंड को बना के देती हूँ, अपने घरवालों को बना के देती हूँ। तो इसमें क्या चीज़ें इस्तेमाल होंगी मैं बताती हूँ। इसमें सबसे पहले जी हम लहसुन इस्तेमाल करेंगे, लौंग इस्तेमाल करेंगे जी, मलट्ठी इस्तेमाल करेंगे, दालचीनी इस्तेमाल करेंगे, इलायची इस्तेमाल करेंगे और सूंड इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास सूंड नहीं है तो परेशान मत होइएगा, आप इसकी जगह अदरक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें 2 चीज़ें ऐसी जाएँगी जो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊँगी, तो मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। देखने के साथ-साथ जब मैं आपको कहवा सिखा रही होंगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर लीजिए, तब तक सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर तो मस्ट कर दीजिए। चले चलते हैं अपने कहवे की तरफ। मैंने इसमें पानी ऐड कर लिया है। पानी इसमें मैंने 3 कप ऐड किए हैं। मुझे 2 कप कहवे के चाहिए थे तो मैं 3 कप इसमें पानी ऐड करूँगी। तो जी हमने पानी चढ़ा दिया है कहवे के लिए, तो अब मैं आपको बताऊँगी इसे बनाना कैसे है, ठीक है? पानी थोड़ा-सा अगर गर्म हो जाए हल्का-सा तो इसमें हमने क्या-क्या चीज़ें ऐड करनी है मैं आपको पीछे बता चुकी हूँ कि क्या-क्या ऐड करना है। तो अब मैं थोड़े से आपको उसके फ़ायदे बताऊँगी कि उन चीज़ों के फ़ायदे क्या हैं। इसमें जी सबसे पहले जी मलट्ठी जाएगी। मलट्ठी को अच्छी तरह हमने कूट लिया है, मतलब थोड़ा-सा कूट के जिस तरह ना आप कुंडी में कूटते हैं कोई भी चीज़, इस तरह इसको हल्का-सा ना कूट लेना है। तो मलट्ठी क्या करती है जी, मलट्ठी हमारी खाँसी को दूर करती है। हमारे सीने में जो बलगम जम जाती है बहुत ज़्यादा, उसको आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म करती है। मलट्ठी बहुत ज़्यादा मुफ़ीद है बलगम को ख़त्म करने के लिए। दूसरी चीज़ जो इसमें जाएगी जी वो है लौंग। 3 दाने हमने लौंग के डालने हैं। लौंग क्या करती है जी, लौंग हमारे गले के दर्द को दूर करती है। ये इतनी तेज़ी से वर्क करती है गले पे, इतनी तेज़ी से कि ऐसे लगता है कि जैसे हमने कोई मेडिसिन ले ली हो। ये गले के दर्द को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा मुफ़ीद है। थर्ड चीज़ जो इसमें जाएगी जी वो है इलायची। इलायची को भी खोल के दाने निकाल के इसमें डालना है। इलायची भी बहुत अच्छी है। इलायची क्या करती है, ये हमारी साँस की नाली को बहुत साफ़ करती है, जिससे हमें साँस लेने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। चौथी चीज़ जो इसमें जा रही है जी वो है जी सूंड। सूंड क्या करती है, सूंड से ये होता है जी अगर आपको बहुत तेज़ बुखार हो रहा है तो इसके पीने से आपके बुखार में कमी आती है, ज़ुकाम कम होता है, गले में जो ख़राश हो जाती है उसे दूर करता है। हमारी खुराक जो होती है, जो हम खा रहे होते हैं उसे हज़म करने में मदद करती है और हमारे जिगर की सफाई करती है। 5वीं चीज़ जो इसमें जा रही है जी वो है जी दालचीनी। दालचीनी भी बहुत स्पेशल और बहुत ख़ास है। क्यों ख़ास है? अगर हमारा गला जब पक जाता है, उसमें जो जरासीम होते हैं उसे ख़त्म करने में दालचीनी मदद करती है। मीन कि ये एंटीबायोटिक का काम करती है। मैंने आपको कहा था कि इसमें 2 चीज़ें बड़ी ख़ास होने वाली हैं, वो क्या चीज़ें हैं? 2 चीज़ें जो बहुत ख़ास हैं वो है जी सौंफ। इसमें सौंफ लाज़मी जाएगी। सौंफ क्यों ज़रूरी है जी? सौंफ हमें जब बुखार हो जाता है, हमारे मुँह का जायका बदल जाता है, तो उसे ठीक करने में, मुँह में बदबू को ख़त्म करने के, हमारे मैदे में या तेज़ाबियत हो जाए उसे दूर करने के लिए, कब्ज़ को दूर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो इसका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। इसे लाज़मी डालें, ज़रूरी है। और जो सेकंड चीज़ है वो है जी गुड़। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप इसे डालना चाहते हैं तो डालें, अगर नहीं डालना चाहते आपकी मर्ज़ी। अगर आपके पास नहीं है अवेलेबल तो आप इसकी जगह चीनी भी डाल सकते हैं। तो जी हमारा कहवा पक रहा है, अब हमें तब तक इसे पकाना है जब तक ये 2 कप रह जाए, तो इसे ढक देते हैं। हमारा कहवा पक के अच्छी तरह तैयार हो गया, इसमें बुलबुले बन गए हैं। इट्स मीन के हर चीज़ का असर इसके अंदर निकल चुका है। अच्छा जी, इसमें साथ-साथ ये बताती चलूँ कि इसमें 10 साल के बच्चे से लेके 60 साल के बुज़ुर्ग तक इस कहवे को पी सकते हैं। इस कहवे का कोई भी ऐसा साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं है। आप इसे बहुत आराम से, बहुत बेफ़िक्र होके पी सकते हैं। तो जी हमारा कहवा तैयार हो चुका है।
जब कहवा इस टाइम पे पहुंच जाए कि मतलब बुलबुले बन जाएं, अच्छी तरह पक जाएं, तो आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग गुड़ डाल सकते हैं। कहवा पक के अच्छी तरह तैयार हो चुका है, मैंने चूल्हा बंद कर दिया। अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे। तो जी हमारा कहवा बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अगर इसमें नींबू ऐड करना है तो थोड़ा सा नींबू निचोड़ सकते हैं, थोड़ा सा बिल्कुल। एक और बात यहाँ बताती चलूँ, ख़ास तौर पे जिन्हें गुड़ बिल्कुल भी पसंद नहीं है वो इसमें गुड़ स्किप कर सकते हैं। गुड़ की जगह वो शहद डाल सकते हैं, शहद का 1 चम्मच 1 कप में, ठीक है। शहद बहुत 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 ज़्यादा मुफ़ीद है हमारे बच्चों के लिए भी, हमारे लिए भी। मैं आपको यही रेकमेंड करूँगी कि आप इसमें गुड़ ना ऐड करें, आप इसमें शहद ऐड करें। मैंने इसमें शहद इसलिए भी नहीं ऐड किया क्योंकि शहद मुझे बिल्कुल भी सूट नहीं है, मुझे एलर्जी करता है। अगर मैं पी लूँ तो मुझे थोड़ी-सी एलर्जी होने लग जाती है। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नई रेमेडी के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेमेडी आज की बहुत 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 ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।